द लीस्ट नंबर विच इज ए परफेक्ट स्क्वायर, लीस्ट नंबर विच इज ए परफेक्ट स्क्वायर एंड divisible by least number which is a perfect square and divisible by 16, 20 and 24. Least number which is a perfect square and divisible by 16, 20 and 24. सभी साइलेंटली सॉल्व करेंगे. अगर किसी ने क्लास में शोर डाला ना फिर देख लेना. Divisible by all these and moreover it's a perfect square. अगर हम इसको rule out option से देखें तो पहले दो ये तो हो ही नहीं सकता because it's not a perfect square. Moreover this cannot be like it's not a perfect square. So out of these two the option should be there and D option is the correct one because it becomes a LCM as well, right? So the answer is option number D. Second, value of C for which the value of C for which the equations CX minus Y is equal to 2, 6X minus 2Y equal to 3 will have infinite many solutions. Value of C for which the equation CX minus Y equal to 2 and 6X minus 2Y is equal to 3 have infinite many solutions. Calculate karo, batao mujhe kaise aaya no value. Is equal to 3. Ek minute. Bhavna pata chala kaise aaya no value. इनफाइनाइट मेनी सॉल्यूशन का पहले वो लगाओ ए वन अपॉन ए टू इज इक्वल टू बी वन अपॉन बी टू इज इक्वल टू सी वन अपॉन सी टू. ठीक है, जब आपको बताया हुआ है कि जब भी इनफाइनाइट मेनी सॉल्यूशन की बात आती है तो वी सॉल्व दीज टू एंड दीज टू ऑल्सो, मतलब कि दो कोई भी दो बार सॉल्व होंगे. ठीक है, और दोनों को सॉल्व करने के बाद जो कॉमन वैल्यू आएगी दैट विल बी आवर आंसर. व्हेन यू विल सॉल्व दीज टू you will get the different two values of C. यहाँ से आपकी C की value कुछ आ जाएगी say it with two and यहाँ से दूसरे expression को solve करने से value C की कोई और आ जाएगी. There is no common value after solving the two expression. So you will say that no value of C is there for which the equation is having infinitely many solution. Okay? हमने common value ढूंढनी है, याद रखना. दोनों cases को solve करके जो common value होगी वो अपना answer होगा. इसमें कंफ्यूजन के लिए आपके पास जैसे आंसर 2, 3 आ रहा है, डाला होगा 2, 3, 1 नो वैल्यू, तो डोंट गेट कंफ्यूज्ड. इफ नथिंग इज कॉमन बिटवीन दीज टू यू विल से इट टू बी नो वैल्यू, राइट. नेक्स्ट, टू पोल्स आर ऑफ हाइट 13 meter and 7 meter respectively. Two poles are of height 13 meter and 7 meter respectively. Stands vertically on the ground at a distance of 8 meter from each other. Find the distance between their top. The distance between their top is to be find out. Tops, huh? 13 meter and 7 meter height ke do pole. Standing on the ground vertically and distance between them is 8 meter. We want to find the distance between their tops. This is the application of Pythagoras.
So we will consider this triangle to be our target. इस ट्रायंगल में वी नीड एसी. सो व्हाट इज दिस? दिस इज 8, दिस टोटल इज 13 माइनस 7, दिस इज 10. ठीक है? सो सॉरी 6, दिस विल बी 6, राइट? सो दिस इज 64 प्लस 36, 100, एंड स्क्वायर रूट ऑफ 100 इज 10. सो एसी की वैल्यू आपको, ये टोटल डिस्टेंस 13 है, ये 7 हो गया, तो माइनस करके ये 6 बना. नेक्स्ट, मैंने पूरा अब सैंपल पेपर्स करवाने, इसमें आने हैं ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चंस. नेक्स्ट, एबीसी इज एन इक्विलेटरल ट्रायंगल. क्या ये पूरा 13 था, ये 7 था, तो इतना कितना हो गया 6. ये 6 ये 8 था, सामने वाला 8, यहाँ पे पाइथागोरस लगा. ABC is an equilateral triangle with each side two P. AD is perpendicular to BC. ABC is an equilateral triangle with each side two P. AD is perpendicular to BC. Then the value of AD. क्या फॉर्मूला बताया था altitude का? Root 3 into half of the side. So this is root 3. Side is 2P. It's a half you will do. And this you will get as root 3. Instead of calculating, you remember the formula. This is root 3P. Next. In the given figure, triangle ABC is there, in which MN is parallel to BC. MN is given parallel to BC, such that AM ratio MB, this is equal to 1:2. AM ratio MB, this is equal to 1:2. Then area triangle AMN over area triangle ABC. यहाँ पे देखो, हमारे पास जो रेशो है वो है AM and MB की, जबकि हमें चाहिए AM over AB का होल स्क्वायर. This we need according to the theorem, triangles का area is equal to the square of the ratio of the corresponding sides. AM upon AB. हमारे पास जो रेशियो है वो AM और MB की है. So let us split this AB like AM plus MB. इसका whole square. अब इसका reciprocal ले लो. You will be having, नीचे ले आओ या फिर कह दो AM को. हमें चाहिए MB upon AM ना. AM plus MB upon AM. सीधा वैसे वैल्यू पुट की जा सकती थी. हाँ, MB is equal to 2 है. अब ये जो MB है रेशियो के अकॉर्डिंगली, दिस इज 2M. एज अ रेशियो बिटवीन AM एंड MB इज 1:2. इसका मतलब MB इज 2M. यहाँ पुट कर दो. दिस इज 3M. AM अपॉन 3M, इसका स्क्वायर कट जाएगा एंड द रेशियो विल बी 1:9. नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसकी मोस्टली बच्चे आंसर लिख के आएंगे 1:4. गलत होगा, इसको ध्यान से देखना है. नेक्स्ट क्वेश्चन, इफ साइन एक्स प्लस कोसेकेंट एक्स, दिस इज 2
then what is the value of sine 19x plus cosecant raised to 20x? This is to be find out. Huh? हाँ बता रही हूँ. लिसन, आपने क्या करना है, इनमें से इसको सॉल्व करके किसी एक की वैल्यू जो है वो फाइंड कर लेनी है. जैसे कि मोस्ट ऑफ द टाइम दिस क्वेश्चन इज लाइक बिटवीन द टू रेसिप्रोकल रेशियो, जैसे कि साइन एंड कोसेकेंट या रेसिप्रोकल ऑफ ईच अदर. यहाँ पे सॉल्व करें अगर हम साइन एक्स प्लस वन ओवर साइन एक्स, दिस इज इक्वल टू टू, दिस बिकम साइन स्क्वेयर एक्स प्लस वन ओवर साइन एक्स, दिस इज टू, डूइंग क्रॉस मल्टीप्लीकेशन साइन स्क्वेयर एक्स माइनस टू साइन एक्स प्लस वन इक्वल टू जीरो. नोट करो ये स्टेप, सारा कुछ लेफ्ट हैंड साइड पे हम ले आए. हमने किसी तरह से इसमें से साइन एक्स की वैल्यू निकालनी है. जस्ट टेकिंग एलसीएम, साइन स्क्वेयर एक्स प्लस वन ओवर साइन एक्स इज इक्वल टू टू, डूइंग द क्रॉस मल्टीप्लीकेशन यू विल बी हैविंग टू साइन एक्स उधर चला जाएगा, देन कम टू द राइट हैंड साइड इट विल बी माइनस टू साइन एक्स, एंड दिस इज द फॉर्मूला ऑफ साइन एक्स माइनस वन होल स्क्वेयर. कहाँ पे ये क्रॉस मल्टीप्लाई उधर जाके प्लस इधर आके माइनस हो जाएगा, ए स्क्वायर माइनस टू ए बी प्लस बी स्क्वायर, साइन एक्स माइनस वन होल स्क्वायर इक्वल टू जीरो. स्क्वायर ऑफ समथिंग इज जीरो, दैट मींस थिंग इटसेल्फ शुड बी इक्वल टू जीरो. साइन एक्स इज इक्वल टू वन, साइन एक्स की वैल्यू आपके पास वन आ गई. यू नीड द वैल्यू ऑफ साइन एक्स एंड कोसेकेंट एक्स, क्योंकि वैल्यू हमारे पास जो एक्सप्रेशन है दैट इज साइन 19x प्लस कोसेकेंट 20x, इसकी वैल्यू हमें निकालनी है. तो आप देखो साइन कोसेकेंट x इसका रेसिप्रोकल है, दैट विल आल्सो बी 1, ये भी 1 हो जाएगा. साइन की साइन x से साइन 19x मींस साइन x की पावर 19, दैट मींस 1 की पावर 19, तो इसका आंसर क्या बना 1. सिमिलरली कोसेकेंट 20x मींस कोसेकेंट की पावर, एंड दिस इज 2. वैसे ना मैं यही पूछ रही थी बाकी टीचर से भी, मेरे माइंड में रिजल्ट नहीं था, पर थोड़ा सा अगर इसको देखें ध्यान से तो दिस इज द सम ऑफ द रेसिप्रोकल्स ऑफ द टू ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज. तो यहां से हमने एक रिजल्ट, आई डोंट नो कि ये पूरी तरह से बाकियों पे मतलब अप्लाई होगा कि नहीं सेकेंट और टेन में, आई सी इट, आई टेल यू. अदरवाइज ये देखो बिल्कुल वही आंसर आया. अगर किसी साइन एक्स और इसके रेसिप्रोकल का सम जो है वही उसके पावर्स का सम आया है. कोई भी पावर ले लो, कोई भी पावर हो, यहाँ पे आंसर टू ही आएगा. अगर इसका सम टू है तो इनकी पावर्स का सम भी क्या आएगा, टू ही आएगा. नहीं ये अभी मेरे को देखने दो, मैंने पूछा निकलते जाते आते इस बाकी टीचर से, किसी को अभी नहीं पता था. लेट मी सी, ये साइन एक्स को सेकेंड एक्स के लिए तो ये ट्रू है, ठीक है. जो इन दोनों का सम होगा वही इनकी पावर्स का सम, चाहे आपके पास यहाँ पे 119 कितनी भी पावर्स आ जाए. अदरवाइज इफ इट इज लाइक इन द अनदर ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोस, देन यू फाइंड द वैल्यू ऑफ द वन ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो फ्रॉम देयर एंड अनदर अकॉर्डिंगली विल बी फाइंड आउट. अगर कोई और भी होती तो एक की वैल्यू निकाल के हम दूसरे की राइट एंगल ट्राइंगल से फाइंड कर लेते. देखती हूँ अगर मैं ऐसा क्वेश्चन कोई है. यहाँ से पहले वैल्यू निकाल ली साइन एक्स की, स्क्वायर कंप्लीट करके कोसेकेंट, हाँ 19 पावर को हम सोल्व कर ही नहीं सकते, इसीलिए तो यही तो बात है. आपको इतना बताया हुआ है कि साइन स्क्वायर एक्स का मतलब क्या होता है, साइन एक्स का स्क्वायर. सिमिलर कंसेप्ट वी आर यूजिंग हियर, साइन रेज टू पावर 19x मींस साइन एक्स. ये क्वेश्चन जब भी आएगा आपको इंडिविजुअल की वैल्यू पहले निकालनी पड़ेगी, बिकॉज वी डोंट नो हाउ टू सोल्व 19 पावर एंड 20th पावर ऑफ कोसेकेंट साइन. इवन पावर तो फिर सोल्व हो जाएगी, ओड पावर का तो बिल्कुल ही नहीं पता, क्योंकि इवन पावर में तो फिर फॉर्मूलाज हैं, बार बार करते करते स्क्वायर में फिर सॉल्व हो जाएगा, ओड पावर नहीं सॉल्व होएगी. तो इसका वे यही है कि आप इस एक्सप्रेशन में से किसी एक ट्रिग्नोमेट्री की वैल्यू निकालो और अकॉर्डिंगली यू विल गेट द आंसर, ठीक है. चलिए नेक्स्ट देखो, एक्स इज इक्वल टू 0.56125, इट इज रिटन इन द फॉर्म पी बाय क्यू. एक्स इज इक्वल टू दिस written in the form p by q, where p and q are co-primes and is of the form 2 raised to power n and 5 raised to power m. q jo hai wo is form ka hai, q is of this form. Then what should be the value of n and m, n or m ki value? Sabse pehle to isko p by q form mein likho. This is 56125 divided by 5 zeros aayenge.
सॉल्व करो इसको कटिंग करके जितना सॉल्व कर सकते हो। सीधा क्या देखो यहाँ पे ये लगता है कि इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में फिर कन्वर्ट करना पड़ेगा स्टैंडर्ड फॉर्म में, क्योंकि पी बाई क्यू फॉर्म इज ऑलवेज इन द स्टैंडर्ड फॉर्म। यू नो जब भी हम किसी नंबर को पी बाई क्यू फॉर्म में आपने देखा होगा बार वाले नंबर्स को एक्सप्रेस करते थे, वी ऑलवेज यूज टू टेल कि इसको पहले कटिंग करनी जरूरी होगी। तो पहले कटिंग करो इसकी, देखो जरा क्या आ रहा है, ये कंफ्यूजिंग है यहाँ पे, पर मुझे लगता है फिर भी एक्सप्रेशन तो वही बनेगा रहेगा, एक्सप्रेशन स्टिल विल रिमेन द सेम। 5-5 ही आंसर आना चाहिए मेरे अकॉर्डिंग। कटिंग करके भी अगर आप उसको दोबारा देखो, लिसन, कटिंग करके दोबारा भी उसको करोगे तो नीचे जीरोस बनी हुई है, बेटर है कि इसको पहले ही उस फॉर्म में एक्सप्रेस कर दो। ठीक कह रहा था कार्तिक, ये साथ में कैसे आ रहा है M4? ये फिर कंफ्यूजिंग ही है वैसे, आंसर इसमें आंसर बिना कटिंग के दिया हुआ है 5-5। हाँ बिना कटिंग के 5-5, और कटिंग करने पे आंसर क्या आ रहा है 4-3, ऑप्शन ही नहीं है। कितना बन रहा है कटिंग करके 160, पूरी कटिंग करके 9/160 आ रहा है। आई डोंट 449 ओवर, फाइव फाइव या बिना कटिंग के आंसर, पर फिर ये कंफ्यूजिंग है कि कटिंग करके आंसर कुछ है। ये देख तो 5 जीरोस हैं तो ये ऐसे ही बनेगा 2 और उसके कन्वर्जन में। 10^5 2×5^5 सीधा ही 5-5 आंसर है। वैसे ना इसमें ऑप्शन कटिंग वाला दिया नहीं हुआ, पर दिया हो तो कंफ्यूजन है, ऐसे ही करो। अपॉन 800 आ रहा है उसमें तो सीधा 2 क्यूब 10 क्यूब। एक मिनट, हाँ ठीक है, तब भी आंसर सेम ही आएगा कटिंग करके भी। देखो 2 क्यूब अगर ये आ रहा है नीचे, आप कह रहे हो 8000 आ रहा है, 800 है। चलो यही आनी है, मैं एक मिनट करके देखती हूँ। ये देखो तब भी सेम ही आंसर आएगा अगर नीचे 800 बनता है। ये देखो मैंने किया अभी 2 क्यूब × 100 स्क्वायर है ना, 10 का स्क्वायर, यही ऐसे ही ब्रेक करेंगे। 10 के स्क्वायर को हमने ब्रेक किया 5 स्क्वायर × 2 स्क्वायर में, 2 की पावर 3 ऑलरेडी था पर 2 आ रहा है यहाँ पे 5 की पावर, 2 की पावर 5 ऑप्शन कहाँ कैसे सेम है, 2 की ऑप्शन का आंसर 5-5 है, ये 2 की पावर तो 5 बन गया, 5 की पावर तो 2 ही है। कंफ्यूजन है इसमें, चलो मेरे को डिस्कस करने दो बाकी टीचर्स के साथ कि इसको बिना कटिंग के साथ करेंगे कटिंग के साथ। वैसे ये ऑप्शन ये बन रहा है ऑप्शन यहाँ से 5 and 2 5 2 ऑप्शन नहीं है, ऑप्शन बिना कटिंग वाला है 5-5। ऑप्शन है हमारे पास 4 2 3 5 5 5 2 3, बाकी तो बिल्कुल ही रूल आउट हो गए, फिर बिना कटिंग के चलेगा 5-5 इज द करेक्ट आंसर। अब जो टीचर डालेगा उस पे डिपेंड करता है कि अगर उसने दोनों डाल दिए तो बच्चा कोई भी टिक कर सकता है, कटिंग वाला भी कटिंग दोनों ही सही होगा, फिर तो दोनों का ही ठीक करना पड़ेगा। वैसे मेरे हिसाब से ना यहाँ पे लिखा होना चाहिए था दिस इज रिटन इन द फॉर्म पी बाई इन द स्टैंडर्ड फॉर्म एज पी बाई क्यू। अगर तो स्टैंडर्ड फॉर्म लिखा, अगर तो पी बाई क्यू वैसे हम स्टैंडर्ड ही लेते हैं, पी बाई क्यू अगर स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखा हो
फिर तो 100% श्योर है कि हमने कटिंग करके ही करना है. अगर सीधा लिखा हुआ है पी बाय क्यू देन गो इट सिंपली राइट, क्योंकि सबसे पहले लिखा होना चाहिए स्टैंडर्ड फॉर्म. एक्चुअली दादा जो आप जो हम कह रहे हैं ना पी बाय क्यू स्टैंडर्ड फॉर्म होती है वो उस उन क्वेश्चंस में मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है पी बाय क्यू को स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना, जहां पे नॉन टर्मिनेटिंग बार वाले क्वेश्चंस होते थे. हम आपको बोलते होते थे कि अगर आंसर आपके पास 300/999 आ रहा है तो आप कटिंग करके लिख के आओगे पेपर में. उन क्वेश्चन में इट इज मस्ट टू राइट इन द स्टैंडर्ड फॉर्म. बट अगर सीधा नंबर डेसिमल में है वो पी बाय क्यू फॉर्म में है तो जरूरी नहीं है कि उसको हम स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखें. हाँ बिल्कुल करता है. हाँ क्वेश्चन में स्पेसिफाई नहीं है. अगर स्पेसिफाई होगा दैट पी बाय क्यू इन स्टैंडर्ड फॉर्म देन यू डू द कटिंग. हम लॉजिक के साथ चले, हम क्यों ऐसे तुक्का लगाए. बट अगर सीधा लिखा हुआ है इन पी बाय क्यू एंड राइट द वैल्यू सम ऑफ पी एंड क्यू देन यू डू इट स्ट्रेट फॉरवर्ड जीरोस के साथ. ठीक है चलिए नेक्स्ट. टू लाइन्स आर गिवन टू बी पैरेलल. द इक्वेशन ऑफ वन लाइन इज 4x प्लस 3y इज इक्वल टू 14. कनिष्का कल हम ऐसा करेंगे. आप कह रहे हो ट्रिग्नोमेट्री, इस सैंपल पेपर में जितने ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चन दिए हैं ना वो मैं सारे अलग करके लेके आऊंगी, फिर हम ट्रिग्नोमेट्री के करेंगे. फिर मैं तो ऑनलाइन तो मैंने क्लास लगानी है, आप लगा लेना ऑनलाइन. 4x प्लस 3y, टू लाइन्स आर गिवन टू बी पैरेलल. वन इक्वेशन इज 4x प्लस 3y इज इक्वल टू 14. देन व्हाट विल बी द अनदर इक्वेशन. अभी 28 को पेपर है, क्यों नहीं आना कल. तो बोर्ड में क्या करोगे, मैथ्स के आगे एक ही छुट्टी है. हाँ अच्छा लक्ष्य जी कह रहे हैं डेट शीट चेंज होएगी इनकी डिमांड पे. कैसे. अच्छा सब्जेक्टिव पेपर्स में मैथ्स में एक छुट्टी रही है, ये तो फिर ऑब्जेक्टिव पेपर है. एक मिनट लिसन, सब्जेक्टिव पेपर एंड फुल सिलेबस में बोर्ड में वन छुट्टी आई थी बच्चों को, इसलिए इस. हाँ तो दिस इज अप टू द डेट शीट मेकर. एक मिनट दिलप्रीत, मैं सिर्फ डेट शीट पे कोई आर्ग्यूमेंट नहीं, मैं सिर्फ आपको ये बताना चाहती हूँ. डोंट टेक इट मतलब लाइक द डेट शीट विल गेट चेंज एंड विल गेट प्लेंटी ऑफ टाइम. यू आर हैविंग ओनली वन डे विद यू. किसने कहा, हमने तो कहीं सुना नहीं. अच्छा ओ सॉरी. आवाज बंद, मैंने पहले बोला था नो डिस्कशन. विच ऑप्शन अकॉर्डिंग टू यू इज करेक्ट, फर्स्ट एंड फोर्थ. फोर्थ कैसे. लाइंस आर पैरेलल, दैट मीन्स फर्स्ट कोफिशियंट का कंपैरिजन सेम होना चाहिए, बाकी का कोई भी आ जाए. यही था ए वन अपॉन ए टू इज इक्वल टू बी वन अपॉन बी टू इज नॉट इक्वल टू सी वन अपॉन सी टू. तो ये 4 1/2 1/2 बाकी छोड़ो इसको, बस यही बनेगा. हाँ सी ऑप्शन इज करेक्ट. वाई बी सी ऑप्शन ही करेक्ट होगा क्या. सी भी एक बार आ रहा है. एक मिनट डी को करो. हाँ डी बनेगा, डी ऑप्शन इस तरफ. एक मिनट -12x इज इक्वल टू 9y कैंसिल जीरो डिफाइन ही नहीं है. डी ऑप्शन विल बी करेक्ट. चलो नेक्स्ट. आवाज बंद. यस 13 raised to 13 -3 raised to 10 is divisible by 2. प्लीज आवाज बंद कर लो अपनी, नो डिस्कशन. 2 and 3, 3 and 10 2, 3 and 10
2, 3 and 13. इसको सॉल्व करने की बजाय अगर हम इसमें से कॉमन लेके इसको सॉल्व करें ना, दैट विल बी बेटर. 3 रेज टू पावर 10, 3 रेज टू पावर 3 माइनस 1, दिस इज 3 रेज टू पावर 3, दिस विल बी 26. 3 रेज टू पावर 10 इंटू 13 इंटू 2, तो ये नेचुरली 2, 13 एंड 3 तीनों से ही डिविजिबल होगा. सो डी ऑप्शन इज द करेक्ट वन. नेक्स्ट, cosecant a is equal to root 2, cosecant a is equal to root 2, then find the value of 2 sin square a plus 3 cot square a over 4 into tan square a minus cos square a, 4 into tan square a minus cos square a. अब इसके दो तरीके हैं करने के. कोसेकेंट ए इज इक्वल टू रूट टू, कोसेकेंट किसका रेसिप्रोकल, साइन का. साइन की वैल्यू रूट टू किस पे थी, साइन की वैल्यू 1/√2 और कोसेकेंट की वैल्यू क्या आएगी, रूट टू. रेसिप्रोकल है 45, ए की वैल्यू यहाँ पे 45 आ गई. या तो ऐसे कर लो या फिर ट्रिग्नोमेट्री यूज करते हुए ए एंगल कोसेकेंट इज, दिस इज हाइपोटेन्यूज ओवर परपेंडिकुलर, ठीक है. ऐसे भी हो सकता है, वन हो गया नीचे और यहां से पाइथागोरस थ्योरम यूज करके आपके पास बेस आ जाएगा, राइट. वन, एक मिनट सोचने दो सबको, इतने भी टॉपर ना बनो अपने आप में, ठीक है. ये वन आ जाएगा सीधा ही है वैसे, 1+1√2, ठीक है. तो अब आपके पास बेस परपेंडिकुलर सब कुछ आ गया, टू बेस आर देयर. चाहे तो आप इसको बेस परपेंडिकुलर यूज करते हुए वैल्यूज पुट करके आंसर फाइंड करो. अगर आपको ट्रिग्नोमेट्री टेबल के साथ जाना है तो यू कैन पुट ए टू बी 45, सबकी वैल्यू पुट करके यू विल गेट द आंसर, ठीक है. टेबल से करना है तब भी इजी है, इससे तो मुझे लगता है कि और इजी है क्योंकि कैलकुलेशन इन द एंड दोनों में करनी पड़ेगी. चाहे आप वैल्यू एंगल की रिप्लेस करके पुट करो, चाहे ऐसे पुट करो, बाद में आपको प्लस माइनस जो भी है न्यूमिनेटर डिनोमिनेटर में करना ही पड़ेगा. एंड इट्स आंसर कम्स आउट टू बी 2 आंसर आ रहा है पूरा सॉल्व करके. चलिए नेक्स्ट, ए कॉस थीटा प्लस बी साइन थीटा, दिस इज इक्वल टू एम. ए साइन थीटा माइनस बी कॉस थीटा, दिस इज इक्वल टू एन. देन व्हाट विल बी ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर. देखो इसमें ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर का मतलब है कि हमें सारी ट्रिग्नोमेट्री के जो टर्म्स हैं इसमें से एलिमिनेट करनी है. तो अगर हम इसको एड सबट्रैक्ट स्क्वेयरिंग एंड एडिंग करें, व्हाई आई एम डूइंग स्क्वेयरिंग एंड एडिंग, बिकॉज हमारे पास जितनी भी ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज हैं सबके स्क्वेयर्स के बीच में रिलेशन हमें पता है, तो शायद हम किसी तरह से चीजें एलिमिनेट हो ही जाएं. सो ये आएगा ए स्क्वायर कॉस स्क्वायर थीटा प्लस बी स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा, पहले वाले को स्क्वेयर किया, प्लस 2ab कॉस थीटा इंटू साइन थीटा, ठीक है, प्लस किया स्क्वायर करके. दूसरे में ए स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा प्लस बी स्क्वायर कॉस स्क्वायर थीटा माइनस 2ab साइन थीटा इंटू कॉस थीटा, दिस इज एम स्क्वायर प्लस एन स्क्वायर, ठीक है. तो ये कट गया, सेम सेम कॉस स्क्वायर थीटा में से ए स्क्वायर कॉमन आया, नहीं कॉस स्क्वायर थीटा कॉमन आया, अंदर बचा ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, कॉस वाली टर्म को मैंने कंबाइन कर लिया, और इधर में से साइन वाली टर्म्स को कंबाइन करो, साइन स्क्वायर थीटा कॉमन, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर इक्वल टू एम स्क्वायर प्लस एन स्क्वायर. फैक्टर्स हैं दो कॉमन, कॉमन फैक्टर्स को इकट्ठा लिख लो, स्कैटर्ड वालों को इकट्ठा कर लो. व्हाट इज कॉस स्क्वायर थीटा प्लस साइन स्क्वायर थीटा, 1. सो व्हाट इज ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, एम स्क्वायर प्लस एन स्क्वायर. फोर ऑप्शंस आर देयर, एम स्क्वायर माइनस एन स्क्वायर, एम स्क्वायर ओवर एन स्क्वायर एंड व्हाटएवर, वी विल गो विद ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर. नेक्स्ट, diameter of the wheel of a bus, diameter of the wheel of a bus, this is given to be 1.4 meter. wheel का हमें diameter दिया हुआ है 1.4 meter. switch है क्या, नहीं पता चला, कुछ भी नहीं. diameter of the wheel is 1.4 meter.
and wheel makes 10 revolutions in 5 minutes. 5 minute mein 10 revolution the wheel is making. Then the speed of the wheel, speed of wheel in kilometer per hour. देखो स्पीड का फॉर्मूला आता है डिस्टेंस ओवर टाइम, राइट? तो 5 मिनट्स टाइम तो हमें पता है, 10 रेवोल्यूशन का डिस्टेंस हमें फाइंड करना है. एक रेवोल्यूशन का डिस्टेंस इज इक्वल टू सर्कमफेरेंस और 10 का मल्टीप्लाई द सर्कमफेरेंस. चलो सॉल्व करते हैं इसको. दिस इज 1 रेवोल्यूशन का डिस्टेंस 5d हो गया, 22/7 into 1.4 0.2 एंड दैट इज 4.4. ये हुआ 1 रेवोल्यूशन का डिस्टेंस. और 10 का डिस्टेंस कितना होगा फिर, मल्टीप्लाई बाय 10, 44 हो गया. ये आया 44/5. तो मैंने फॉर्मूला पाई डी लगा दिया, 2πr होता है, ठीक है? बहुत दिमाग लड़ाते हो हर केशव रिक्की जी, इस बार नहीं लगाया आपने दिमाग. चलिए मैंने पाई डी लगा दिया फॉर्मूला. सो अब इसको किलोमीटर पर आवर में चेंज करना है, मल्टीप्लाई बाय 18/5. सॉल्व करो, यू विल गेट द आंसर. आंसर इज 31.68. आफ्टर सॉल्विंग. नेक्स्ट क्वेश्चन. Next, area of two triangles are 81 centimeter square and 49 centimeter square. What is the ratio of their corresponding sides? Okay, and what will be the ratio of their corresponding medians? क्योंकि जो रिलेशन हमने साइड्स में किया था, द सेम विल होल्ड इन द केस ऑफ मीडियन आल्सो, राइट? चलिए नेक्स्ट. एलसीएम एंड एचसीएफ ऑफ टू, प्लीज आवाज बंद कर लो अपनी, टू नॉन जीरो पॉजिटिव नंबर्स आर इक्वल, then the number must be चार options हैं. number must be prime, number must be co-prime, composite, equal, equal only.